एक सर्वे के अनुसार प्रत्येक 5 मिनट में लगभग 100 एकर्स रेन फॉरेस्ट को काट दिया जाता है, जिससे हमारी सुंदर प्रकृति समाप्त होती है। भारत के मोलाई जंगल में एक अकेले मानव ने 1360 एकड़ की जमीन पर पौधे लगा रखे हैं, जिसे बनाने में इस व्यक्ति को 30 वर्षों का समय लगा। पृथ्वी की घूर्णन गति हर साल कम होती जा रही है। इसके परिणाम में चांद पृथ्वी से दूर होता जा रहा है। एक साल में चांद धरती से 3.785 किमी दूर हो जाता है। कुछ बांस की प्रजातियां ऐसी भी है जो कि एक दिन में 1 मीटर तक भी BIH जाती है। प्रकृति में निर्मित होने वाला सर्वाधिक मजबूत पदार्थ डायमंड होता है। चमगादड़ एकमात्र स्तनधारी है जो उड़ सकता है और किसी अन्य स्तनपायी में उड़ने की क्षमता नहीं है।